साला दुकानदार चिंटू को नकली प्रोटीन पिलाता है, फिर गुब्बारे में हवा भर के नकली डंबल बनाता है, लेकिन यह चिंटू इसे असली डंबल समझकर उठाता है और खुद को 30 मार खान समझने लगता है। अच्छा। वहाँ एक पहलवान लड़की को बॉडी दिखाकर स्टाइल मार रहा था, तो चिंटू जाकर तेरी बहन ब्याह करवा का और लड़की के चक्कर में दोनों अपनी अपनी ताकत दिखाने लगते हैं। ये देख, असली असली। ये कैसे हो गया? ये जोगिंदर जंजीर खाता और थूकता है तो कील निकलती है। चिंटू भी जंजीर खाता है, लेकिन इसका तो दांत ही बाहर आ जाता है। अब जोगिंदर अपनी ताकत दिखाने के लिए बोतल पर एक उंगली से खड़ा हो जाता है, लेकिन जब चिंटू ट्राई करता है